Assalamu alaikum, grade 6. Today we will learn lesson 1 of unit 5, which is the sounds of the sea. You have to take out your OPE books, means Oxford Progressive English books, and open this lesson in your textbook. This lesson is actually autobiography, and I had told you a lot of times what is autobiography. Autobiography means the life story of anyone written by him or herself is known as autobiography. In autobiography, in a biography, the writer writes about someone else's life. See Unit 3. Autobiography is writing about one's own life and memories. That is autobiography. Actually, the prefix auto derives from ancient Greek, which means itself or oneself. For example, we call automobile. Automobile means which moves by its own power. Let's read the lesson. The following, the text below is taken from the autobiography of Ved Mehta. This is the autobiography of Ved Mehta, and it's a part of his autobiography. Ved Mehta is now an American citizen, but he was born in Lahore in 1936 at the age of 3. I hope there is no any difficult word in these lines and you understood. He contracted meningitis, a serious illness which left him totally blind. He contracted means he suffered a disease which is meningitis, and this is a disease in which he will become totally blind. वो बिल्कुल नाबीना हो गया when he was 3 years old. His father, who was a doctor, wanted his little boy to be independent and educated despite his blindness. वेद मेहता के वालिद, जो कि खुद एक डॉक्टर थे, वो चाहते थे कि उनका बच्चा इंडिपेंडेंट हो. इंडिपेंडेंट मीन्स he must not depend on others and he must be educated despite of his blindness, अंधेपन के बावजूद. For this reason, just before Vedi's 5th birthday, his father sent him away to a school for the blind. Now, Ved Mehta's nickname was Vedi, or when he was 5 years old, his father sent him to a school where the blind kids were getting education and training. This text describes Vedi's memory of experiencing the sea for the very first time on a school trip. ये सबक वैदी के तासरात और एहसासात को बयान करता है कि जब वो पहली दफ़ा अपने स्कूल की ट्रिप पे एक समुंदर के किनारे गया और वहाँ पे what he felt. This complete lesson describes that. Vedi couldn't see the sea, but he could smell it and feel its touch. वैदी समंदर को देख नहीं सकता था, लेकिन उसकी खुशबू सूंघ सकता था और उसके एहसास को महसूस कर सकता था. Let's read paragraph 1 of this lesson. At Juhu Beach, I heard a sound I had never heard before. A gigantic roar alternating with the sound of huge amount of water rushing out. These are the feelings of Ved Mehta. He is describing his feelings. कि मैंने जोहू बीच पे एक ऐसी आवाज़ सुनी जो मैंने पहले कभी नहीं सुनी थी. जायंटिक मीन्स बहुत बड़ी आवाज़, जो कि बिल्कुल ऐसी आवाज़ थी जैसे किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा पानी निकल रहा हो. The sound was very different from the Mahim Sea Beach, which was quite like a canal in Lahore. It was actually an inlet. ये आवाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ थी माहिम सी बीच से, जो कि एक बिल्कुल खामोश सी नदी है लाहौर में. I wanted to run towards the sound and touch it. मैं उस आवाज़ की तरफ भागना चाहता था और उसे छूना चाहता था. To feel what it was really like. महसूस करना चाहता था कि दरअसल वो है क्या. But the sighted master herded us boys into the boys' shack. लेकिन हमारे जो मास्टर थे, साइटेड मास्टर, उन्होंने हम सबको इकट्ठा किया, लड़कों को, एक झोंपड़ी में. शेक मीन्स हियर हट, एंड हर्डेड वर्ड मीन्स टुगेदर, इकट्ठा करना, जमा करना. He gave us each a pair of bathing drawers and we got into them.
व्हाट इज़ बाथिंग ड्रॉर? बाथिंग ड्रॉर एक ट्रंक होती है जो कि आप पानी में जब जाते हैं तो पहनते हैं टू ब्रीथ, एंड यू कैन नॉट, आप पानी में डूबते नहीं है बिकॉज ऑफ दैट। अब उनके जो साइटेड मास्टर थे उनके साथ ट्रिप पे आए हुए, उन्होंने सब बच्चों को वहाँ पे इकट्ठा किया और उन्हें बाथिंग ड्रॉर्स दिए, एंड वी गॉट इनटू देम, और हमने वो सब पहन लिए। पेज नंबर नाउ 100। Now you can do what you like, the sighted master said, but don't go beyond the rope in the water. साइटेड मास्टर ने अब बच्चों को कहा कि अब आपका जो दिल चाहे आप करें, लेकिन इस रस्सी के आगे कोई नहीं जाएगा, जो कि समुद्र में इस वक्त उन्होंने बाउंड्री बनाई हुई थी एक रस्सी से, बच्चों को बताने के लिए कि इससे आगे पानी गहरा है, दे मस्ट नॉट गो दैट साइड। पैराग्राफ 2। आई हेजिटेटेड फॉर अ मोमेंट, मैं कुछ देर के लिए हिचकिचाया। हेजिटेटेड मीन्स शर्माना, हिचकिचाहट महसूस करना। वंडरिंग हाउ, एमिड द रोर एंड रश, और सोच रहा था मैं कि कैसे, एमिड मीन्स दरमियान में, उस शोर के दरमियान में। आई कुड हियर द साइटेड मास्टर रिंगिंग द बेल ऑन द अदर साइड ऑफ द रोप, मैंने सुना हमारे मास्टर को घंटी बजाते हुए रस्सी की दूसरी जानिब। But the partially sighted boys started running toward the roar and rush. लेकिन वो लड़के जो थोड़ा partially sighted means थोड़ा देखने के काबिल थे, थोड़ा थोड़ा वो देख सकते थे, they started to run towards the roar and rush. वो उस पानी की जानिब भागना शुरू हो गए। Calling back, अब वो वापस बुला रहे थे उनको साइटेड मास्टर, अब्दुल, रियोबिन, वैदी, there is nothing in the way you can run to. अब जो साइटेड मास्टर थे वो इन बच्चों के नाम पुकारते हुए, जिनमें वैदी भी शामिल था, उनसे कहा कि आप लोग भी भागें, कोई चीज़ आपके रास्ते में नहीं है, यू कैन रन। पैराग्राफ 3। आई रैन टूवर्ड्स द रोर एंड रश, अब मैं समुद्र की जानिब भागा। द एयर स्मेल्ड ऑफ सॉल्ट एंड कोकोनट, हवा में नमक और खोपरे की खुशबू थी। देयर वॉज हॉट ग्रेनी ड्राई ग्राउंड अंडर फुट, मेरे पैरों के नीचे बहुत ही खुश्क, रेतीला और गर्म ज़मीन थी। इट वॉज टू हॉट दैट आई कुड स्कार्सली बेयर टू पुट माई फीट ऑन इट, वो इतना गर्म था रेत कि मैं बमुश्किल अपना पाँव उस पर रख पाया। स्कार्सली मीन्स बमुश्किल। सो आई हैड टू रन फास्ट, वो गर्म था, ज़मीन गर्म थी, इसलिए मुझे बहुत तेज़ भागना था। एंड कुडेंट स्टॉप टू एग्जामाइन इट, और रुकना नहीं था उसका जायज़ा लेने के लिए। सडनली आई वॉज इन द वाटर, और अचानक से मैं पानी में था। बीइंग कैरिड आउट, अब मैं पानी में आगे जा रहा था। इट क्लोज्ड ओवर माई हेड, वो अब मेरे बिल्कुल सर की जाने पहुंच चुका था पानी। आई फॉरगॉट एवरीथिंग, मैं हर चीज़ भूल गया। आई फेल्ट आई वुड नेवर बीन सो हैप्पी, मैंने महसूस किया कि मैं इतना खुश पहले कभी ना था। अ जॉल्ट ओपन माई माउथ, आई वॉज रैपिडली swallowing वाटर दैट टेस्टेड ऑफ टीयर्स, बकेट्स ऑफ दैम, अब एकदम से एक धक्के से मेरा मुंह खुल गया। जॉल्ट मीन्स पुश, और मैं तेज़ी से उस पानी को निगल रहा था जिसका जायका बिल्कुल आंसुओं के जैसा था। आंसुओं की बाल्टियाँ, ऐसे लग रहा था जैसे टीयर, बकेट्स ऑफ टीयर्स वर देयर। आई वॉज फ्लंग बैक चॉकिंग, अब मैं पीछे को गिरा और मेरा दम घुट रहा था। अगेन दी वाटर क्लोज्ड ओवर माई हेड, और दोबारा से पानी जो था वो मेरे सर के नज़दीक पहुंच गया। वाटर रीट्रीटेड, आई ले ऑन दी वाटर, दोबारा से पानी में मैं चला गया और मैं लेट गया। वॉन्डरिंग इफ़ द सी कुड टेक मी ऑल द वे टू द पंजाब, और अब मैं सोच रहा था कि काश ये पानी मुझे पूरे पंजाब में ले जाए। देन आई कैम अप अगेंस्ट द रोप, और उसी वक्त मैं रस्सी के नज़दीक पहुंच गया। एज थिक एज द वन वी यूज फॉर टग ऑफ वार, एंड आई हर्ड द साइटेड मास्टर कॉलिंग टू मी, वो रस्सी बिल्कुल उतनी ही मोटी थी जितनी कि हम रस्सी जो खींचने वाली गेम में इस्तेमाल करते हैं, और उसी वक्त मैंने अपने मास्टर की आवाज़ सुनी जो कि मुझे बुला रहे थे। दैट्स फार इनफ, कम बैक, यू विल ड्राउन, ये काफ़ी दूर, आप काफ़ी दूर जा चुके हैं, काफ़ी है, अब आप वापस आ जाएं वरना आप डूब जाओगे। वी स्पेंट द डे बाथिंग इन द वाटर एंड रनिंग अराउंड ऑन द न्यू ग्राउंड। I couldn't get over the way it shifted around, almost like the water.
ही सेइंग कि पूरा दिन हमने वहाँ पे गुजारा भागते हुए खेलते हुए उस पानी में, और अब आई couldn't गेट ओवर द वे इट शिफ्टेड अराउंड almost लाइक द वाटर। और अब वहाँ पर हम लोग एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे उस पानी के अंदर ही। वी कुड गो इन टू द वाटर एज ऑफन एज वी लाइक्ड, और हम पानी में बार बार जा रहे थे जितनी बार हमारा दिल चाह रहा था। एंड व्हेन वी ran we just had to keep the sound of the ocean to our left or right depending on which way we were facing। और जब भी हम पानी में भागते हमें समुद्र की आवाज़ कभी अपने दाएं जानिब और कभी अपने बाएं जानिब सुनाई देती। इस चीज़ पर डिपेंड करता कि हम किस तरफ भाग रहे हैं, या तो हम पानी की तरफ जा रहे हैं या हम पानी से वापस निकल के आ रहे हैं। द स्कूल कंपाउंड एंड द रेसिंग ट्रैक सडनली श्रैंक। स्कूल का सहन ग्राउंड और जो भागने का ट्रैक था एकदम से मुझे छोटा लगने लगा। लाइक अ वुलन सॉक्स, बिल्कुल उस ऊनी जुराब की तरह मामा जी हैड नाइटेड फॉर मी, जो कि मेरी मामा जी ने मेरे लिए बुनी थी। which became so small after it was washed that I could scarcely get my hand in, जो कि धोने के बाद इतनी सिकुड़ चुकी थी कि मैं मुश्किल से अपना हाथ उस सॉक्स के अंदर डाल सकता था। That's all about this lesson, students. Now there is a question that you have to answer. Do you think the cited master in the text was able to see or he was not able to see? These are the two options. If he was able to see, give reasons, and if he was not able to see, you have to give reasons. Write this answer in your rough copy and send me pictures of your